दोस्तों कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको दिखाया है कि ओल्ड मॉडल को न्यू कैसे बनाया जाता है। दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।